हाय ऑल, दिस इज़ अभिषेक फ्रॉम हॉलीडे मूवर्स। तो जैसा कि हमने लास्ट वीलॉग में आपको दिखाया था मारुति की स्पेशली लॉन्च्ड मारुति जिम्नी, देन किया BYD की लॉन्चेस जो कि आगे होने जा रही हैं 2023 में। तो हम नेक्स्ट में टाटा के सेगमेंट में जा रहे हैं। तो टाटा का जो सेगमेंट है, एक टाटा का सेगमेंट रहेगा जो टाटा की बिगेस्ट लॉन्च्ड है, जैसे कि आप देख सकते हो टाटा अविन्या एंड टाटा सियरा। तो आप ये देख सकते हो दोनों ही ईवी कॉन्सेप्ट है। टाटा अविन्या आप जो सामने देख रहे हो, ये टाटा अविन्या है और इसकी लॉन्च्ड टाटा करने जा रहा है ईवी के अंदर। और ये एक लग्जरी सेगमेंट की सेडान कार होने वाली है और बहुत ही बेहतरीन कार है। आप इसका स्पेक्स लीजिए ज़रा। मैंने इसकी अंदर की वीडियो भी कैप्चर करी है। इसका सिटिंग पोस्चर किस तरीके का है, तो भाई कंप्लीट लग्जरी है ये एकदम, जैसे कि आप देख सकते हो। थोड़ा आप इसका ग्लांस लीजिए। और इसके बाद जो अगली कार होने वाली है वो होने वाली है टाटा सियरा, जो कि एक एक्सयूवी कॉन्सेप्ट में आएगी। तो वो इसके बाद आप देखोगे। तो अभी आप जस्ट ये कार का पूरा ग्लैंस लीजिए, जो कि 2023 और मैक्सिमम 2024 में टाटा लॉन्च करने जा रहा है। इसका प्राइस थोड़ा बिट हायर रेंज पे रहेगा, बट ये कार भाई बिगेस्ट लॉन्च होने वाली है। ये दोनों जो सीक्वेंसेस मैंने कवर करे हैं, तो आप थोड़ा देखिए इस गाड़ी को। तो दोस्तों टाटा अविन्या के बाद हम टाटा के जो बीच में कॉन्सेप्ट में ऊपर जाकर कैप्चर करने का था, तो इसके अंदर हमने एक वॉक अराउंड लिया और ये दिखाते हुए आपको ऊपर से इन टाटा की सारी गाड़ियां दिख जाएंगी। तो जो नेक्स्ट है हमारी है टाटा सियरा, जो कि 2023 में मिड में लॉन्च होने वाली है। इसका स्टार्टिंग प्राइस जो भी रहेगा वो 14 लाख से स्टार्ट होगी। और ये एकदम बेहतरीन कार और क्या ही लुक्स है, ईवी कॉन्सेप्ट के अंदर लॉन्च होने वाली है। और टाटा क्लेम कर रहा है जो भी इनकी ईवी गाड़ियां हैं वो ये वाली 500 किलोमीटर प्लस ये एक सिंगल चार्जिंग में जो कि ड्राइव रहेगी। तो आप इसका ग्लैंस लीजिए। बाकी इसके स्पेक्स मैंने कवर नहीं करे, आप ग्लैंस ले सकते हो और जो कंप्लीट डिटेल है वो आपको गूगल पर मिल जाएगी। तो मैंने एक बेसिक आइडिया दे दिया है आपको। ये 2023 की सबसे बड़ी लॉन्चेस है टाटा की, तो प्लीज़ हैव अ ग्लांस। तो दोस्तों आप देख सकते हो टाटा सियरा है। मैंने ये दो स्पेशल लॉन्चेज हैं जो टाटा की मैंने इस वीडियो में कैप्चर करी है। नेक्स्ट वीडियो में मैं टाटा की बाकी गाड़ियां कैप्चर करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट्स। अगर आप चैनल पर नए हो तो काइंडली सब्सक्राइब द चैनल। इससे एक बहुत अच्छा मोटिवेशन मिलता है और हमें फील होगा कि हम आपके लिए कुछ नया लेकर आए। अगर आपको कुछ स्पेशल चाहिए तो आप हमको कमेंट्स करके बता सकते हैं। बाकी हैव अ गुड डे, स्टे ट्यून्ड इन आवर other videos also. Please have a good day. Bye bye. Bye bye. Bye bye.